अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका होस्ट अली और हमेशा की तरह आज हम अपने यूट्यूब चैनल ई कॉर्नर में एक डिफरेंट व्लॉग लेके आए हैं। दरअसल आज हम एक लग्जरी यार्ड पे मरीना कनाल में, दुबई मरीना कनाल में डिनर करने के लिए आए थे, तो हमने सोचा क्यों ना अपने व्यूअर्स को भी साथ लेके जाया जाए। तो आप भी हमारे साथ चलिए, हमारे इस सफ़र का हिस्सा बनिए और लग्जरी यार्ड को आप भी हमारे साथ इंजॉय कीजिए। तो लेट्स गो। हेलो। तो फाइनली हम क्रूज में आ चुके हैं, तो चलिए आउटसाइड। वाओ। लेकिन अगर आपको ऊपर जाना है तो पहले आना पड़ेगा, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व वाली बात है। तो अभी हम क्रूज़ पे आ चुके हैं, लेकिन इसकी नॉर्मल टिकट 45 है और वीआईपी 50 है। लेकिन इधर वीआईपी और नॉर्मल में कोई फ़र्क नहीं है, बस फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व वाली बेसिस पे आप आओ, खुद ही सीट ढूंढो और बैठ जाओ, ये हिसाब है। तो आप चाहे 45 दें या 50 दें, लेकिन आके सबसे पहले आपको क्यू में लगना पड़ेगा और सबसे पहले क्रूज़ के ऊपर आना पड़ेगा। जो पहले आ गया वही इधर उसको ऊपर जगह मिलेगी, वरना नीचे बैठना पड़ेगा। तो बाकी एक हमको अच्छी, क्योंकि हम पहले आए थे तो हमको अच्छी जगह मिल गई है, तो इन्जॉय करने के लिए एक अच्छा है, व्यू भी बहुत अच्छा आ रहा है। तो अभी यार्ड चल चुकी है और हम लोग जा रहे हैं, ये पूरा दुबई डाउनटाउन सिटी मॉल, ये पूरा एरिया ये दिखा रहे हैं। तो हमारे पीछे आप देख सकते हैं 2 और भी यार्ड है, उधर भी सेम आपको सर्विस मिलेगी। आप इधर 3 यार्ड का ऑप्शन है, आप कोई भी यार्ड बुक करवा सकते हैं। 50 dirham में बफ़े भी देते हैं, इसमें आपको राइस, कबाब, हुमस, सैलेड और चिकन करी वगैरह मिल जाती है। तो अच्छा एक एक्सपीरियंस है, खाना भी मिलता है, एक अच्छा टूर भी होता है। तो आपको भी आके ट्राई करना चाहिए अगर आप दुबई में हैं तो। फुल शिप पे शो स्टार्ट है, म्यूजिक शो, डांस शो, फुल इंजॉयमेंट चल रही है। पहले कंदूरा डांस हुआ है, अभी घोड़ा लेके आ गए हैं। तो अभी खाना भी खा चुके हैं और डांस शो भी इंजॉय कर चुके हैं। तो अभी बोट वापसी की तरफ जा रही है, लेकिन बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा है, एक चीप प्राइस में बहुत एक अच्छी ट्रिप है। तो आपको भी मैं मस्ट रिकमेंड करूँगा कि आपको आना चाहिए।
उम्मीद करते हैं आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। ऐसी मज़ीद वीडियो के साथ हम फिर हाजिर होंगे, तब तक अल्लाह हाफिज़।